अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब। ये सब देख के आपको क्या लग रहा है, क्या बन रहा है। आज हम बना रहे हैं पाव का भाजी। सबसे पहले तो मैं ये क्या इसको बोलते हैं, लहसुन को कटिंग कर दी हूँ और इसको ये जाएगा ओवन में। देखो आप मुझे सबसे पहले ये बताइए, आप सबको क्या लगता है ये जो प्याज है ओवन में फ्राइड हो सकता है, बिल्कुल लाल हो सकता है, ज़रूर हो सकता है। आप बस देखते जाइए पूरी वीडियो, मैं आप सबको दिखाने वाली हूँ उस पूरा रेसिपी। तब तक के लिए वीडियो में बने रहें। आप टाइमिंग देख सकते हैं, 1 मिनट भी नहीं हुआ है और हमारा ये रेडी हो चुका है। ये देखिए, हमें बस इतना ही फ्राई करना है और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें प्याज डालने के बाद इसको फिर से लेके ओवन में रखेंगे, ठीक है। और आप इसे लाल होने तक ओवन में रखना है। अभी ये बहुत टाइम हो चुका है, हम इसको थोड़ा सा देख लेंगे कैसा हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा चला लेंगे, फिर हम इसको फिर से फ्राई करने के लिए ओवन में डाल देंगे। अब सबको पता है कि गैस हो, चूल्हा हो या फिर ओवन हो, प्याज लाल होने में थोड़ा टाइम लगता है। उसके बाद सब रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट होता है। प्याज जब तक लाल नहीं होता है तब तक थोड़ा सा मुश्किल लगता है। प्याज लाल हो जाएगा, उसके बाद हम सब्ज़ी डालेंगे, ठीक है। मैं आप सबको बस ये बताना चाहती हूँ, ये मसाला है ना, ये आपको नहीं डालना है, क्योंकि मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रही हूँ। जब मैं ये मसाला डाली थी, ठीक है, मतलब पहले मैं जब बनाई थी ये मसाला मैं डाली थी, लेकिन ये मसाला बिल्कुल इसका टेस्ट मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। अगर आप डालना चाहो, अगर आपको ये टेस्ट पसंद आ रहा है तो आप डाल सकते हो, नहीं तो ये स्किप करना, ठीक है। अभी मुझे लगता है कि हमारा प्याज जो है वो रेडी हो चुका होगा। माशाल्लाह, ये बहुत अच्छा कलर आ चुका है, लेकिन मेरे ख़्याल से और थोड़ा सा और 2 सेकंड अगर रहेगा तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो हम और थोड़ा देर देंगे। अब मेरे ख़्याल से ये काफ़ी हो चुका है, ये कहीं जल ना जाए, और ये हो चुका है। इनफैक्ट थोड़ा सा मतलब ज़्यादा लाल हो गया। तो अब हम इसमें डालेंगे, आपको दिखाई दे रहा है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये थोड़ा सा मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, ठीक है। और मैंने इसमें क्या क्या ऐड किया है पता है? ये जितना वेजिटेबल है ना, ये गाजर है, बीन्स है, और गोभी है, आलू है, और मटर है, ठीक है। और अगर आप चाहो बीट रूट भी यूज़ कर सकते हो, और मैंने क्यों नहीं किया है, क्योंकि मेरे पास नहीं था, मैं इसीलिए स्किप कर दी हूँ। अगर वो करोगे तो बहुत अच्छा कलर आएगा और आपको कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और वैसे भी अब इसको हम चढ़ा देंगे। और वैसे भी मैं ये बोल रही थी कि घर में जब कोई चीज़ बनाया जाता है ना, तो उसमें कलर ना भी हो तो चलेगा, ठीक है। कलर डालना कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ये बाहर नहीं बन रहा है, ये घर में ही बन रहा है। तो हम अभी इसको चढ़ाए हैं। थोड़ा फ्राई होने के बाद इसमें तेल और मसाले, ये देख लीजिए, मसाले मैं पहले से ही निकाल के रखी हूँ। जो नॉर्मल मसाला है वही रखी हूँ। देखो, हल्दी है, मिर्ची है, नमक है, और गरम मसाला, धनिया पाउडर और ज़ीरा मसाला, ये सब इसमें मैं डाली हूँ, और कुछ एक्स्ट्रा नहीं डाली हूँ। और जो है मिर्च और क्या उसको बोलते हैं, बटर, वो पड़ेगा। अब जब तक ये फ्राइड होता है, मैं इसको कटिंग करने वाली हूँ, ये वाला।
फिर मैं आपको दिखाती हूँ। मेरे ख़्याल से ये काफ़ी टाइम हो चुका है, तो हम इसको अब निकाल देंगे। और आप सब ये देखिए, इससे ना पानी भी निकला है क्योंकि इसमें वेजिटेबल था। ठीक है, अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग। ठीक है, और फिर हम डालेंगे धनिया का जो डंगड़ी होता है ना, नीचे वाला पर्शन, वो आपको दिखाई दे रहा है? यस। और थोड़ा कच्चा मिर्च, और हम डालेंगे यहाँ मसाला। मसाला मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुकी हूँ। उसके बाद हम इसको थोड़ा मिक्स करेंगे। बहुत अच्छी, मसाले डालने के बाद ना बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। ठीक है, तो हम डालेंगे, फिर इसको चढ़ा देंगे। आप इसकी कलर देख रहे हो? वाओ। ठीक है, 10-15 मिनट के बाद हम देख रहे हैं ये फिनिश होने वाला है। टाइम ऑफ होने के बाद हम निकालेंगे और देखेंगे। अब बीच में भी देख सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम देखेंगे ये कैसा हुआ है। इसकी पानी सब मर चुका है, देख सकते हो। और माशाल्लाह इसकी कलर भी बहुत ही प्यारी आई है। ठीक है, तो ये सही है, लेकिन अगर आपके पास ऐसे मतलब ये करने वाला है जिससे हम इसको मिक्स कर सकें, वो जो क्या उसको बोलते हैं, वो जो दाल घोरने वाला नहीं होता है, वो वाला। ठीक है, उससे आप थोड़ा सा मिक्स कर दो। ये सीज भी गया है, पता है, 15-20 मिनट में आपका ये गल भी गया है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको वीडियो दिखाती हूँ। ठीक है, मैं जो दाल घोलने के बारे में बोल रही थी ना, यही है। ठीक है, ये मैं फाइनली खोज के निकाल ली हूँ। और ये देखो, मतलब बिना पानी डाले आप ओवन में इतना अच्छा वो गल गया कि ये दाल घोलने में घुल भी गया। ठीक है, तो मैं बोल रही थी और थोड़ा देर अगर घुलाएंगे ना, ये बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगा। तो मैं थोड़ा पानी डाल दी हूँ और इसको चढ़ाएंगे। ठीक है, तो अब इसको अच्छे से मिलाएंगे। आप सब मुझे बताइए, ये पाव भाजी की कलर डालना चाहिए था मुझे या नहीं डालना चाहिए था मुझे, ये बात बताइए। मेरे ख़्याल से जब भी हम घर में कोई चीज़ बनाते हैं ना, बाहर तो ऐसे ही हम लोग हमेशा खाते रहते हैं, लेकिन जब घर में बनाते हैं ना, तो मेरे ख़्याल से नेचुरल हर चीज़, कलर वलर नहीं डालना चाहिए, नेचुरल खाना चाहिए। क्योंकि ऐसे ही सब कुछ नेचुरल आता नहीं है। पहले की ज़माना कोई और थी, अब की ज़माना अब और है। लेकिन मेरे ख़्याल से ये पाव का जो भाजी है ना, मुझे अभी भी मतलब अच्छा लग रहा है कि ये बहुत यम्मी बना होगा। अब फाइनल तो हुआ नहीं है जो मैं आपको खा के बता दूं। फाइनल होने के बाद मैं आपको रिव्यू दूंगी कि ये बना कैसा था। इनफैक्ट पहले तो मैं अपनी अम्मी से पूछने वाली हूँ कि ये पाव भाजी बना कैसा है, भाजी कैसा बना है पाव का। ये मैं पानी इतना इसलिए डाली हूँ, मैं बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं डाली थी, तो ये इसलिए पानी डाली हूँ कि ये थोड़ा सा फूटने के बाद ये ऑटोमेटिक ही ये गाढ़ा हो जाएगा। तो अब क्या करें, इसको चढ़ाएं। उसके बाद चढ़ाने के बाद मैं इसकी फाइनल, ठीक है, फाइनल लुक दिखाऊंगी। ये रही चढ़ी और सेट।
10 मिनट का टाइम सेट करके हम चढ़ा दिए। 10 मिनट के बाद देखते हैं इसका कलर कैसा होता है। ये हमारा हो गया 10 मिनट। इसके बाद हम देखेंगे क्या हालत है इसका। ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, लेकिन मेरे ख़याल से इसमें खुशबू ज़रूरत है। थोड़ा सा धनिया पत्ता, थोड़ा सा मिर्ची डालेंगे क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत झाल हो चुका है। अब इसकी खुशबू डबल हो जाएगी। आप मुझे ये बात बताएं, आप एक्सपेक्ट किए थे इतना अच्छा आप विदाउट कुकर के बना सकते हैं? बहुत ही ज़्यादा यम्मी बना।